ये दो वाली नन्नी जैसी करनी वैसी भरनी। अंदर देखिए धर्राएं काट रही है। ओम थो ले भैया ओम थो। ये दो वाली नन्नी और तीन वाली ले लो, गोल टूटेगी ना के देखो पिलाई बोर्ड की है। अच्छा, चलेगी भी आसान, टूटेगी भी ना, चोट भी ना लगेगी। 3 रुपए की और 3 बातों में अच्छी। और खुश हो जाए चच्ची कहाँ सलाई बच। जोर जोर से झूलो और स्पीड से, और स्पीड करो ना। अरे तुम जवान आदमी यार मुल्ला जी, और तेज से झूलो। ये करके दिखाओ। अब एक हाथ छोड़ दो, चलो मान जाऊंगा। एक हाथ छोड़ दो कोई सा भी। और भाई क्या चल रहा है? भाई हमारे यहाँ तो देखिए धर्राएं काट रही है। ओम थो ले भैया ओम थो।